हेलो दोस्तों, नमस्कार। कृष्णा बैटी चैनल में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे पशु के खांसने के बारे में। यदि आपका पशु खांस रहा है या धांस रहा है या लगातार खांसी आना, ये कई कारणों से हो सकता है, जैसे निमोनिया हो गया। और दूसरा कारण होता है लंग्स इन्फेक्शन। जैसे पशु घास खाने जाता है तो हरी घास में कोई कीड़ा आहार नाल द्वारा उसके र्यूमन में जाकर सीधा फेफड़ों में अटक जाता है, तो उसके कारण भी वो इन्फेक्शन पैदा कर देता है और सूजन भी पैदा कर देता है। तो उसके कारण फेफड़ों में जकड़न हो जाती है, तो उसके कारण भी पशु धांसने लगता है या खांसने भी लगता है। ये अगर पशु आपका 15 या 10 दिनों से खांस रहा है हल्का हल्का, अगर उसका टेम्परेचर सामान्य है, उसे बुखार भी नहीं है, तो ये उस कीड़े के कारण हो सकता है जो लंग्स में फंस जाता है। अगर पशु के नाक से गाढ़ा डिस्चार्ज आता है और उसका टेम्परेचर अबनॉर्मल होता है, टेम्परेचर ज़्यादा होता है, तो ये निमोनिया का कारण भी बन सकता है। तो इसके लिए क्या इलाज करना चाहिए, क्या ट्रीटमेंट देना चाहिए, तो इसके लिए हम बात करेंगे। तो मित्रों, आपको वीडियो के अंत तक बने रहें। तो अगर आपका पशु लंबे समय से धांस रहा है या हल्का हल्का खांस रहा है, उसका टेम्परेचर सामान्य है, या फिर निमोनिया टाइप का सिस्टम होता है पशु में, जैसे नाक से गाढ़ा डिस्चार्ज आना और पशु का खांसना और उसका टेम्परेचर हाई होना, ये ज़्यादातर ठंड के दिनों में वैसे ज़्यादा पाया जाता है। अगर गर्मियों के दिनों में पशु खांसता है तो ये घास खाने के साथ में आहार नाल द्वारा कीड़े के लंग्स में फंसने के कारण भी ये खांसने लगता है। तो इसके लिए आप एक पाउडर आता है कैफ्लॉन नाम का, वो दे सकते हैं। अब इसकी डोज रेट क्या होगी, अगर बड़ा जानवर है, बड़ा पशु है 3.5 कुंटल या 4 कुंटल का, तो उसके लिए कैफ्लॉन पाउडर ये नेचुरल होता है। ये 50 ग्राम सुबह 50 ग्राम शाम बीडी में दे सकते हैं। ये 5 से 7 दिनों तक दे सकते हैं। और जो दूसरा होता है वो लिक्विड फॉर्म में आता है सिरप बेस से, जो नेट कप लिक्विड होता है वो। उसके लिए अगर आपका पशु बड़ा है 3.5 कुंटल का या 4 कुंटल का है, तो उसके लिए 30 ml सुबह शाम दे सकते हैं। ये 3 से 5 दिनों तक दे सकते हैं। इन दोनों में से या पाउडर फॉर्म या लिक्विड फॉर्म में दोनों में से एक दे सकते हैं। पाउडर फॉर्म में अगर देना है तो 50 ग्राम सुबह 50 ग्राम शाम दे सकते हैं। अगर सिरप देना है तो उसके लिए 30 ml दे सकते हैं सुबह शाम बीडी में, दोनों में से एक। और अगर नाक से गाढ़ा डिस्चार्ज आ रहा है, फीवर भी है, तो उसके लिए बोलस भी दे सकते हैं। साथ ही साथ सिपेक्जिम साल्ट की कोई भी बोलस दे सकते हैं, जैसे सीलेक बोलस आती है वो सिपेक्जिम साल्ट की होती है, वो दे सकते हैं। और इसके लिए मेलॉक्सिकैम पैरासीटामोल साल्ट की एक बोलस दे सकते हैं। ये दवाई तब देनी है, सबसे पहले आपको क्या करना होता है, सबसे पहले आप एक ऑक्सीक्लोजनाइट फैनविंडाजोल या कोई भी अल्बेंडाजोल की बोलस सबसे पहले दें, उसकी डिवर्मिंग कराएं और उसके 24 घंटे के बाद ये ट्रीटमेंट शुरू करें। तो मित्रों, ध्यान रहे, आपको अपने नज़दीकी डॉक्टर की सलाह के अनुसार ये ट्रीटमेंट करना है। सीलेक बोलस और मेलॉक्सिकैम पैरासीटामोल साल्ट की बोलस सुबह शाम दे सकते हैं एक एक। अगर आपका पशु 4 कुंटल का है तो 3 से 5 दिनों तक। और साथ ही साथ इसके लिए लिक्विड फॉर्म में जो नेट कप सिरप आता है वो 30 ml सुबह शाम दे सकते हैं 5 से 7 दिनों तक। और पाउडर फॉर्म में भी आता है कैफ्लॉन, वो दे सकते हैं। तो यही ट्रीटमेंट दे सकते हैं। तो मित्रों, जानकारी अच्छी लगी तो लाइक करें और चैनल पे नए हैं, पहली बार हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर दें। धन्यवाद।